हलो दोस्तो स्वागत आपका एक बाग फिर से हमारे यूट्यूब चैनल हल्थ ग्रेलू उपचार में दोस्तो आजकल इस भागदोड बरी जिन्दगी में गलत खानपान और गलत आतों के कारण हमारा पाचानतंत्र इतना कमजोर हो गया है कि हमें अनेक समस्याओं का सामना कर रहा है जैसे गैस, एसडिटी, कबज, पेट दर्द, सरदर्द, जल्द धकान होना, आखे कमजोर होना, तवचा पर कील महासे होना और बालों का जड़ना आदी ये सबी समस्याओं सरीर के पाचानतंत्र के कमजोर होने के कारण होती है क्योंकि हम जब भी बोजन करते हैं त हमारा पाचानत्त मजबूत होना बहुत जरूरी है, इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कुछ ऐसे कारगर गरेल उपाए, जो आपके पाचानतत्र को इतना मजबूत बना देंगे, कि आप जो भी खाएंगे, वो आसानी से पच जाएगा, त कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए, दोस्तों पाचानतत्त को मजबूत बनाने के लिए हमारा पहला उपाए है जीरा, जीरा एक खाद्य पदार्त है, जो घरों में अक्सर खाना प मैल्सियम, मैगनीज और मैगनीसियम मौझूद होते हैं, जो अपच और पेट में बनने वाली ग्यास को दूर कर देते हैं, और साथी आंतों में हो रही सुजन को भी कम करते हैं, इसलिए दोस्तों आप रोजाना अपने खाने में दो चम्मच जेरेकर पावडर का इस्तमाल करें, इससे आपका पाचनतत हमेशा ठीक रहेगा, इसके लावा लस्ती भी पाचनतत को ठीक करने के लिए बहुती लाबकरी मानिक गई है, क्योंकि लस्ती में हलके और अश्चक बैक्टिरिया होते हैं, जो खाने को सुचार रूप से पचाने में मदद करते हैं, और साथी पेट में बनने वाली ग्यास और आतों की सुचन को भी कम करते हैं, इसलिए पाचनतत को मजबूत करने के लिए आप रोजाना खाने के साथ लस्ती का सेवन जरूर करें, इसके अलावा लोंग भी पाचनतत को मजबूत बनाने में बहुती कुणकारी मानिक गई है, दोस्तो पाचनतत्र के लिए भी लोंग बहुती कारगर होती है, क्योंकि इसके सेवन से पाचनतत के सभी विकार दूर होते हैं और पाचनतत मजबूत होता है, तो दोस्तो इसका सेवन करने के लिए, आप एक चमत लोंग पावडरल ले, और इसे एक चमत सहर में मिलाकर रोजाना र मिजबुत बना सकते हैं तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके जानकार यच्छी लगी होगी अकर आपके जानकार इच्छी लगते सी वीडियो को लाइक करें और जाद ज्यादा शेयर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राब करके बैल आइकन को भी दबा दीजिए धन्यवा आ आपके जाद जाँ टाराब करें से साम मानमने करें सकते हैं थो तंग मिदा मान को टो दानकार इच्छी लगए नदीजित